अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारे पास टोयोटा हाइलैक्स इनविंसिबल 2014 मॉडल की डायग्राम है। हम आज इसके बारे में सर्च करते हैं और डायग्राम की वायरिंग रूटिंग के बारे में आपको बताते हैं। तो आज हमारे पास है 2014 मॉडल इनविंसिबल लंदन मॉडल इंग्लैंड मॉडल की डायग्राम। तो इसके स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास इस इंजन ECU की 1 2 3 4 5 6 ग्रिप्स हैं, 6 ग्रिप्स हैं हमारे पास। तो इसके बारे में हम चेक करते हैं। इसके नाम है E24, E25, E26 और E27, E30 और E31, जिनको नाम दिए गए हैं RSTUVW। हम इसको भी चेक करते हैं। इन ग्रिप्स के बारे में ग्रिप्स को चेक करेंगे। हमारे पास ये हैं, यहाँ पर ग्रिप्स हैं हमारे पास, एंड में हमारे पास ग्रिप्स हैं। ये हमारे पास ग्रिप्स हैं जी, E24, E25, E26, E27, E30 और E31 ये हमारे पास है। और ये सारे इस किस्म के कई ग्रिप्स में हमारे 1 2 सीधा सीधा होता है। और अभी आप E24 में देख सकते हैं 1 2 हमारा किधर से शुरू हो रहा है, 6 12 23 29 हमारे पास और साइड पे है। इसी तरह ये E26 की सीधी सीधी हमारे पास रूटिंग है वायरिंग की। E31 की भी हमारे पास चेंज है, 1 2 3 4 5 6 7 अलग है, 8 9 अलग है, फिर 10 11 12 अलग है। इसी तरह E30 भी है हमारे पास, E26 E25 की भी आप चेक कर सकते हैं। इसी तरह डायग्राम है। तो ये डायग्राम की तरफ जाते हैं। अभी हम डायग्राम को चेक करते हैं। यहाँ से शुरू करते हैं डायग्राम। E30 को V का नाम दिया गया है और E31 को W का नाम दिया गया है। मेन रिले की तार है V11 में है। फिर W23 में जो है वो मेन बैटरी की तार है, जिसको प्लस बैटरी के बोलते हैं। फिर उसके बाद W24 में हमारे पास है, W24 में हमारे पास कंप्यूटर के आउट करंट है। इग्निशन रिले की तार हमारे पास, अर्थ रिले की तार जो है हमारे पास V12 में है। B2 हमारे पास 17W में है। इसी तरह एयर फ्यूल रेशो सेंसर की तार हमारे पास R में है, 6R में है, 2R में और 1R में है। हमारे पास क्रूज़ की तार जो है, क्रूज़ की तार हमारे पास मैनुअल में हमारे पास भी और ऑटो में भी हमारे पास 15U पे है। इसी तरह टर्बो में जो 2 तार वाला ग्रिप आता है, उसमें हमारे पास दोनों तारें कंप्यूटर से 14S और 15S से जा रही है 1 और 2 में। अल्टरनेटर की तार हमारे पास U23 में, NSW और हमारे पास R26 में W के ग्रिप में जो है STA की 6 नंबर तार है। ग्लो प्लग कनेक्टर इसका अलग से आता है। ग्लो प्लग के लिए हमारे पास सारी वायरिंग 2 तारें जा रही हैं कंप्यूटर से U20 और U21 पे। और इसी तरह ग्लो प्लग से हमारे पास हीटर पे अलग जा रहा है। एक बैटरी की तार है मेन और एक B+ जो कंप्यूटर से आउट करंट जाता है। एयर फ्लो की हमारे पास हैं जो वायरिंग T17, T6, T18 पे ये 3 तारें हैं। और E2 है और 3 पे जो है B+ हमारे पास जो कंप्यूटर से जाता है करंट, आउट करंट। कैन की तारें R24 और 18R पे है। इग्निशन स्विच जो है हमारे पास V24 पे है, ST1- और स्टॉप लाइट ये हमारे पास 9 और 8 पे है W में। सेक्शन कंट्रोल वाल्व की तार हमारे पास 2S पे है और दूसरी तार जो है इसकी B+ है जो कंप्यूटर से आउट जाती है। वो EGR वाल्व पे भी जा रही है और एग्जॉस्ट फ्यूल एडिक्शन इंजेक्टर असेंबली पे भी जा रही है। 4S पे EGR वाल्व की है और 5S पे एग्जॉस्ट फ्यूल एडिक्शन की तार है। 11S पे हमारे पास बॉडी अर्थ आ जाता है। फिर इसके बाद हीटर एम्पलीफायर की तार हमारे पास V9 और V14 पे है। थ्रॉटल बॉडी असेंबली की तार आप देख सकते हैं, एक हमारे पास A ग्रिप है और एक B है। जिस तरह पुरानी वीडियो में हमने अपलोड किया था उसी तरह इसमें भी A और B नाम दिया गया है। B जो है वो थ्रॉटल साइड है और जो है थ्रॉटल सेंसर है, और जो है A है वो फ्रंट साइड पे जो सेंसर लगा हुआ है जिसको थ्रॉटल असेंबली का सेंसर बोलते हैं। A में RSOR है 1 नंबर, और 2 पे जो हमारे पास B+ है, और 3 पे हमारे पास RSC है जिसको माइनस भी हम कह सकते हैं। फिर दूसरे ग्रिप में 1 नंबर पे VCC, 2 नंबर वापसी अर्थ,
3 نمبر پہ جو ہے ہمارے پاس اس کی دوسری تار آ جاتی ہے. اسی طرح ہمارے پاس فیول ٹمپریچر سینسر کی تار ہے ایموبلائزر کی V28 اور V29 پہ ہے. فیول ٹمپریچر کی تار جو T4 پہ ہے. THW کی تار واٹر ٹمپریچر سینسر کی ہمارے پاس T5 پہ ہے. جو E2 ہے ہمارے پاس U14 پہ ہے. AC ایمپلیفائر کی تار V10 اور V13 پہ ہے. THIA کی تار جو ہے ہمارے پاس T3 پہ ہے، مطلب جو اوپر انٹرکولر کے اوپر سینسر لگا ہوتا ہے. ایگزاسٹ کی تار جو ایگزاسٹ ٹمپریچر کی تار 17R پہ ہے، اور نمبر 2 ایگزاسٹ ٹمپریچر کی تار ہمارے پاس 5R پہ ہے. THW نمبر 3 کی تار جو ہمارے پاس 1U پہ ہے. اسی طرح ایکسیلیٹر پیڈل کی تار جو ہے V6 2W 5W 4V 1W اور 3V پہ ہے. 6 2 5 4 1 3 6 کی 6 تاریں ہمارے پاس یہاں پر پیڈل کی ہیں. ڈفرینشیل پریشر سینسر کی تار ہے ہمارے پاس جو نیچے لگا ہوتا ہے سلنسر کے اوپر 3 تار والا. اس پہ 1 نمبر پہ E2 ہے. 2 نمبر پہ جو ہمارے پاس 7U پہ آ رہی ہے پیکس تار ہے. VCC جو ہمارے پاس 3 نمبر پہ ہے. EGR کنٹرول وال اسمبلی کی تاریں ہمارے پاس آ گئی ابھی. 1 نمبر پہ E2، 2 نمبر پہ VTA، 3 نمبر پہ VCC، 4 پہ M+ اور M-. آئل کی تار V پہ ہے. PCV+ PCV- جو سیکشن کنٹرول وال ہے اس کی دونوں تار R23 اور R12 سے جا رہی ہیں. فیول پریشر سینسر کامن ریئر والا اس پہ 1A 2A 3A 5A 4A 6A کی تار ہمارے پاس T13 2T 8T 16T سے جا رہی ہے. ٹربو چارجر ویریبل نوزل اسمبلی ٹربو کی جو 3 تار والا دوسرا گرپ ہے. 2 تار والا ہم نے پہلے ڈسکس کر لی ہے، ابھی 3 تار والا ہے. اس میں ہمارے پاس 3 تاریں ہیں جو یہ کہ تینوں کی تینوں کمپیوٹر سے جا رہی ہیں. 11U پہ 6U پہ 10U پہ ہمارے پاس تار ہے. ٹربو پریشر سینسر کی 1 نمبر پہ ارتھ، 2 پم کی تار، 3 نمبر VCC کی تار. انجیکٹر ڈرائیور کی تاریں اگلے ویڈیو میں ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. یہ سب انجیکٹر کی تاریں ہیں. NE+ اور NE- کرینک سینسر کی تار ہیں جو یہ 1B اور 2B سے جا رہی ہے اور 3B اس کا باڈی ارتھ ہے. 11W پہ جو ہے وہ بھی باڈی ارتھ ہے. 13S پہ 12S پہ 8S پہ بھی جو ہے وہ ہمارے پاس باڈی ارتھ ہے. DM کی تار V31 ہے. ٹمپریچر کی تار ہمارے پاس جو آؤٹ ٹمپریچر میٹر کی طرف جو ہے وہ 16V پہ ہے. اسپیڈ سینسر کی جو میٹر کی طرف سے آ رہی ہے تار وہ 30V پہ ہے. چیک لائٹ ہمارے پاس 19 پہ ہے. ہیٹر لائٹ 19V پہ ہے. DIND جو اس کی تار کروز لائٹ کی وہ ہمارے پاس 4W پہ ہے. TC 23V پہ اس سے جا رہی ہے. 13 DLC3 پہ. اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے RPM کی تار TACH W18 سے ہمارے پاس ایک اسکینر گرپ پہ جا رہی ہے اور دوسری میٹر پہ جا رہی ہے. دیکھ سکتے ہیں میٹر سے آؤٹ بھی جا رہی ہے اور ان بھی آ رہی ہیں. 30C 40C 39C 6C 7C 4C 18D. اسی طرح ٹمپریچر اسپیڈ سینسر کی تار ہمارے پاس جو ہے وہ 3 نمبر تار نیچے سینسر سے ہمارے پاس 5C میٹر پہ جا رہی ہے. میٹر کا گرپ آپ دیکھ سکتے ہیں. میٹر کا گرپ ہمارے پاس آ رہا ہے C25 اور C26 جس کو نام دیا گیا ہے ہمارا COD. C25 اور C26 ہمارے پاس یہاں سے ہم چیک کریں گے کون سا گرپ ہمارا بنتا ہے. یہ C25 اور C26 2014 سے 15-16 ماڈل جو ہے یہ انوینسیبل کی ڈائیگرام ہے. اسی طرح اس طرح کا میٹر آتا ہے جس میں DPF کروز وغیرہ سب کچھ اس میں ڈائیگرام میں آتا ہے. ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، سبسکرائب کریں چینل کو اور ویڈیو کو شیئر لازمی کریں. تھینک یو.